उल्टा लेटना है। दोनों पैर ये ठीक है अभी। कल और परसों 2 दिन और आ रहा है, अभी ठीक है। रिलैक्स करो। आपको बस ऐसे रहना है, आपको बस ऐसे रहना है। सुनो सुनो बस, सांस लो, सांस लो, सांस लो। देखो सीधे देखो, सीधे लो, सीधा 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 देखो। बस बस आराम से आराम से रिलैक्स करो। कितने दिन से दर्द है आपको? 5 साल 4-5 साल से दर्द है ऐसे ही? इतना दर्द 4-5 साल से है? कभी क्या करते करते यहाँ ठीक हो जाएगा, वहाँ ठीक हो जाएगा। आपको उल्टा लेटना है। 4 से 5 उल्टा लेटना है। दोनों पैर अब उठ के बैठना है, पैर इधर नीचे करके उठ के बैठना है, उठ के बैठना है। पैर इधर नीचे, पैर इधर नीचे। बस बस हो जाएगा। चलने में दिक्कत होता है कि नहीं? अभी चलाएंगे। अब उठ के चलो आप और बोलो, उठ के चलो आप, उठो उठो, उठ जाओ, उठ जाएंगे तो छोड़िए हाथ, छोड़िए ना, उठिए उठिए, सॉरी उठिए। हाँ अब चलो चलो चलो, अब घूमो थोड़ा। हाँ चलिए, थोड़ा सा चलिए। ये बस, अब चलो, ये थोड़ा सा बस, अब चलो, ठीक है अभी। कल और परसों 2 दिन और आ रहा है, अभी ठीक है। अभी कैसा लग रहा है? गलत अभी तो रहेगा, कैसा लग रहा है? चलिए थोड़ा सा, 4-5 साल से लग रहा है, थोड़ा टाइम लगेगा। चलिए हाँ, थोड़ा तेज चलिए।
इधर घूम के आइए, इधर घूम के आइए। तो बर्फ लगाना है यहाँ सुबह शाम 5 बजे, ठीक है? हल्का लग रहा है अभी, दर्द नहीं रहेगा, हल्का लग रहा है, हल्का लग रहा है। कल और परसों 2 दिन कंटिन्यू करेंगे, ठीक है?